हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। बच्चों को अक्सर इंग्लिश रीडिंग में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। आखिर हो भी क्यों ना, इंग्लिश है ही ऐसी लैंग्वेज। इंग्लिश अल्फ़ाबेट में जहाँ 26 लेटर्स हैं, वहीं पे उनसे निकलने वाली जो आवाज़ें हैं वो अप्रॉक्सीमेटली 44 हैं। सही सुना आपने, अप्रॉक्सीमेटली 44 हैं। ऐसे में कन्फ्यूजन तो हो ही जाती है। हमने हमेशा वॉल्स के बारे में पढ़ा है और वॉल्स से निकलने वाली जो साउंड्स हैं, हमने हमेशा उनके बारे में पढ़ा है। क्या हमने कभी कॉन्सोनेंट के बारे में पढ़ा है और कॉन्सोनेंट से निकलने वाली जो वॉइस है उनके बारे में पढ़ा है? नहीं। तो आज की वीडियो इसी के बारे में है, प्रोनाउंसिंग ऑफ इंग्लिश कॉन्सोनेंट। सबसे पहले हम बात करेंगे लेटर सी की। सी एक कॉन्सोनेंट है। लेटर सी काफ़ी साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं। लेटर सी जब ऐड होता है लेटर ए, ओ, यू, के, आर, टी से, वहाँ पे सी की जो साउंड होती है वो क की होती है। किसकी होती है? क की। लाइक केक, केबल, कल्चर, कॉमन, कॉक। उसी तरह से जब हम लेटर सी को ई, आई या वाई से ज्वाइन करते हैं, वहाँ पे सी की जो साउंड्स है वो स की निकलती है। किसकी? स की। लाइक सेल, सेंचुरी, सिटी, सिटीजनशिप, साइकिल, साइक्लोन। चलिए अब हम बात करते हैं लेटर जी की। जब आप लेटर जी को ज्वाइन करते हैं ई, वाई से, तब जी की जो साउंड है वो जो की हो जाती है। किसकी? जो की। एग्जाम्पल जनरल, जेम, जिम, जिम्नास्टिक। जब आप लेटर जी को ज्वाइन करते हैं लेटर ए, आई, यू, एल, आर से, वहाँ पे जी की जो साउंड होती है वो ग की निकलती है। किसकी? ग की। एग्जाम्पल गैस, गेम, गिफ्ट, ग्रीन, ग्लो, गुड। अब हम बात करते हैं लेटर के की। लेटर के की जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो क की होती है। लाइक किल, किड, काइट। कॉमन सी बात ये है, जब भी आप लेटर के को ज्वाइन करते हैं लेटर एन से, वहाँ पे के साइलेंट होता है। के को पढ़ा नहीं जाएगा, वहाँ पे के साइलेंट होता है। एग्जाम्पल नो, नॉक, नाइफ, नॉब, नॉट। नाउ सिक, वॉक, टॉक, कॉक। इन सारे वर्ड्स में कॉमन क्या है? कॉमन यही है कि सबके लास्ट में के आ रहा है और लेटर के से ठीक पहले लेटर सी और एल है। जब मैं इन्हें प्रोनाउंस कर रही थी उस वक्त ना ही मैंने सी को प्रोनाउंस किया और ना ही मैंने एल को प्रोनाउंस किया। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी वर्ड्स के लास्ट में अगर के है और के से ठीक पहले सी या एल है, वहाँ पे सी और एल साइलेंट होगा। जो नेक्स्ट लेटर है वो है लेटर क्यू। लेटर क्यू साउंड प्रोड्यूस करता है क की। लाइक क्वीन, क्वेश्चन, क्विक, क्वालिटी, क्वालिफिकेशन। और हमने ये ऑब्जर्व किया कि क्यू के साथ हमेशा यू का लगना कंपल्सरी है। बाकी के कॉन्सोनेंट हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। दिस इज़ फॉर टुडे। डू सब्सक्राइब, like and share. Thank you for watching.